નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ સાતમો વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં કાવ્ય પાંચ આ કાવ્યનું નામ છે ધરતી કી શાન આ કાવ્યના અભ્યાસ પ્રશ્નો અને તેમના જવાબો વિશે આજે આપણે આ વિડિયોની અંદર માહિતી મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો લાઈક કરો શેર કરો અને બિલ નોટિફિકેશન આઇકોન ઓન કરું જેથી આગળના દરેક નવા વિડિયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ સાતમો વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ પાંચમો આ પાઠનું નામ છે ધરતી કી શાન અભ્યાસ તેમાં પેલો પ્રશ્ન કાવ્યકા કા ડીવીડી મોબાઈલ જે સે સાધનો કે માધ્યમ છે સુનાકર વ્યક્તિગત યા સામૂહિક ગાન કરવાના

साइकिल चला सकता हूँ मैं पतंग उड़ा सकता हूँ मैं क्रिकेट में अच्छी बल्लेबाजी और गेंदबाजी कर सकता हूँ इस तरह मैं बहुत से काम कर सकता हूँ बीचों प्रश्न विविध क्षेत्रों में मनुष्य ने क्या क्या प्रगति की है जवाब रासायनिक खाद और ट्रैक्टर बनाकर मनुष्य ने कृषि क्षेत्र में अनाज का उत्पादन बढ़ाया है विद्युत शक्ति से चलने वाली मशीनों द्वारा उसने औद्योगिक क्षेत्र कपड़ा प्लास्टिक रबर आदि से तरह तरह के उत्पादन किए हैं भवन निर्माण क्षेत्र में उसने अनोखी सफलता प्राप्त की है मोटर बस रेलगाडी दूर वाहन आदि के निर्माण से यात्रा बहुत सुगम हो गई है टेलीफोन मोबाइल ईमेल के द्वारा संचार व्यवस्था में क्रांतिकारी बदलाव आया है कंप्यूटर के आविष्कार ने हर एक क्षेत्र में अपनी उपयोगिता साबित कर दी है चिकित्सा क्षेत्र में तरह तरह की दवाइयाँ और इलाज के नए साधन खोजे गए हैं। इस तरह विविध क्षेत्रों में हमने अद्भुत प्रगति की है त्यारछी त्रीजों प्रश्न अन्य जीवों से मनुष्य महान कैसे है जवाब मनुष्य के पास अन्य जीवों की अपेक्षा सोचने समझने की विशेष बुद्धि है इसी बुद्धि के द्वारा उसने अनोखे आविष्कार किए हैं मनुष्य को वाणी का वर मिला है उसके पास भाषा की शक्ति है इसके बल पर उसने सभ्यता और संस्कृति का विकास किया है इस प्रकार मनुष्य अन्य जीवों की अपेक्षा महान है चौथा प्रश्न काव्यम में उल्लेखित प्रकृति के तत्व बताइए और उसके समानार्थी शब्द दीजिए काव्यम में उल्लिखित प्रकृति के तत्व और उनके समानार्थी शब्द धरती तो तेनो समानार्थी शब्द भूमि पृथ्वी पर्वत तो पहाड़ नदी सरिता प्रश्न नंबर त्र निम्नलिखित शब्दों का सूत्र उच्चारण कीजिए और शब्द कोश में उसका अर्थ ढूंढकर बताइए पहलू चे हस्तपुष्ट तो तगड़ा हटाकटा संवाद बातचीत सिद्ध जल्दी जोहर पराक्रम युद्ध में शत्रु के विजय निश्चित हो जाने पर राजपूत स्त्रियों का अग्निकुंड में जल मरना अजनबी अपरिचित वेदांत ब्रह्म विद्या मुकद्दर भाग्य सागिर्द शिष्यम, वृति, मनोदशा मन का झुकाव स्पष्ट साफ साफ त्यार प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ बताइए तो काव्य भावार्थ जो हे पृथ्वी के पुत्र तेरे पास हिमालय जैसा उच्च दर्जे का दिमाग है तो अगर क्रोध में अपनी कर दे तो उसका वही असर होगा जो शिव के तांडव की ताल में होता है बीजी काव्य पंक्ति भावार्थ हे मनुष्य तुझ में महान देव गुरु जैसी बुद्धिमत्ता है और तू पवन की तरह गतिशील है तो आकाश में भी ऊंचे पहुंचने की शक्ति रखता है त्यारे प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए प्रश्न मनुष्य क्या क्या कर सकता है जवाब मनुष्य पहाड़ों को तोड़ सकता है यह नदियों के बहाव को मोड़ सकता है यह मिट्टी से अमृत निकाल सकता है यह धरती और आकाश को एक एक कर सकता है इस प्रकार मनुष्य असंभव लगने वाले काम भी कर सकता है बीचो प्रश्न मनुष्य युग का आह्वान कैसे कर सकता है जवाब मनुष्य के वाणी में बड़ी शक्ति है वाणी के बल पर वह लोगों को प्रतिभा प्रभावित कर सकता है वह लोगों के विचार बदल सकता है इस प्रकार अपने वाणी के प्रभाव से मनुष्य युग का आह्वान कर सकता है त्रीजो प्रश्न मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो क्या हो सकता है जवाब मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो धरती पर पापों को बढ़ने से रोका जा सकता है दुनिया में बढ़ने वाली पशुता कम हो सकती है इस प्रकार मनुष्य यदि हिम्मत करे तो दुनिया को बदला जा सकता है त्यारछी प्रश्न नंबर बे उचित जोड़ मिलाइए मनुष्य के आत्मा में स्वयं भगवान है मनुष्य के नयनों में नयनों में ज्वाल है मनुष्य के भ्रुकुटी में तांडव का ताल है मनुष्य की वाणी में युग का आह्वान है मनुष्य की छाती में महाकाल है त्यार प्रस्न, निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प के सामने का चिन्ह कीजिए मनुष्य चाहे तो काल को थाम ले मनुष्य चाहे तो धरती को अंबर से जोड़ दे मनुष्य चाहे तो माटी से अमृत निचोड़ दे यारपछि प्रश्न नंबर चार नीचे दिए गए शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए तो चलो જોઈએ अमृत तो तेनो विरोधी शब्द विष वाक्य शंकर जी ने विष पी लिया वरदान तो तेनो विरोधी शब्द अभिशाप वाक्य दहेज प्रथा एक सामाजिक अभिशाप है उच्च तो तेनो विरोधी शब्द नीचा वाक्य शर्म शर्म से उसका सिर नीचा हो गया पाप तो तेनो विरोधी शब्द पुण्य વાક્ય વિદ્યા કા દાન બહુત બણા પુણ્ય હે જીવન તો તેનો વિરોધી શબ્દ મૃત્યુ વાક્ય વીર પુરુષ મૃત્યુ સે નહીં ડરતે ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર પાંચ નીચે દિયે ગયે શબ્દો કો શબ્દ કોષ કે ક્રમ મે રખ કર ઉનકા અર્થ શબ્દ કોષ મે સે જાનીએ ઓર લિખીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો તો અહીં જે શબ્દો આપેલા છે તે શબ્દને આપણે શબ્દકોશ પ્રમાણે ગોઠવ્યા છે અને તેમનો અર્થ લખ્યો છે ચાલો જોઈએ આઈના તો તેનો અર્થ હશે કૃપા શીસ તો મસ્તક માથા વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીંયા આપણે ધોરણ સાતમો વિષય છે હિન્દી તેમાં કાવ્ય પાંચ તેમના અભ્યાસમાંથી સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પુનરાવર્તન એકનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પુનરાવર્તન એક ની અંદર ત્યાં સુધી આવજો